ये जो गाड़ी बना रही और पैसा लेता तो ये कोई वीडियो बना ले तो मोदी जी स्कीम चलाए तो स्कीम बताओ थे थानादार जी जो जाडी बना रही है जाडी आती तो यो पैसा लेता तो कोई वीडियो बना व्हाट्सएप पर चढ़ाई तो आप पिछड़ी जाए कोई ते स्कीम बताओ। स्कीम एक की है अपने पास दो बेटे भिखारी भी भिखारी को दे दी बिन कितने भिखारी को रख दिया फिर आप गया बाद में 3 पाते मिले शाम का। हां स्कीम है बुला अरे अरे गाड़ी आ रही तो है भिखारी बेटिया दे गए। थानादार जी गाड़ी आ रही तो है। हाँ रोक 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 हाँ बेटे जमा रोक अरे रोक अरे रोक काजे तो था गाड़ी जा काका गाड़ी जा बोले ये रहा चलो गाड़ी यहाँ पे अरे खिने खिने जवान तो साहब कर ये रहा साहब जी राम राम बोलो सर क्या हुआ? कुछ नहीं इसके पास हेलमेट नहीं है और कागज नहीं है। कागज हेलमेट का है घर पे है। घर पे क्यों छोड़ गया? मेरा बाप ले गया। तेरा बाप क्यों ले गया? जो क्या हो गया क्या हो गया? इसी क्यों क्यों छोड़ गया? तुझे पता है गाड़ी चलाने में कागज हेलमेट साथ में चाहिए। ए टैये कर कटे वो देख बेदी के कठिन दिखे भाई 5 ले मंडे 5 ले मैंने बुनने हां उन्हें तो ले रहा काई को नहीं मारगन दो ध्यान करो काई को नहीं मारगन दो किसा काका पीछे हम मांगन दो अल्ले बबो तो घरे बोले हो अब काई ये दारगन काई को नहीं मारगन दो मार कपड़ा है मैं गाड़ो का आवे आवे थोड़ा बहुत गा परदेसी जाना नहीं अरे वो मिलो ये मिलो को दूसरे देखने आवे तो आवता है आ रहा तो है अब क्या पेटी जब आपने अरे रोक रोक डटे अरे डटे अरे डट हेलमेट नहीं है और लाइसेंस चालान कटे जा चालान कितना लेशो 50 रुपए नहीं वो वहाँ पे बिचारे बेटा नो अरे साहब चल जाओ लो साहब अरे रुक क्या कर रहा है पैसे दे रहा हूँ नहीं मुझे नहीं उस भिखारी को दे क्या उसको हाँ जो साहब थानेदार साहब की है साहब जाऊंगी दे के आया हाँ जा कमेटी